जय हिंद प्यारे साथियों, मैं अमन आपका स्वागत करता हूँ आपके यूट्यूब चैनल द लर्निंग पर। प्यारे साथियों, आज हम इस वीडियो में टाइपिंग से संबंधित एक इम्पोर्टेंट एप्लीकेशन के बारे में बताने जा रहा हूँ। जो टाइपिंग करने चाहते हैं या टाइपिंग करते हैं, यह एप्लीकेशन बिगनर्स और एक्सपर्ट दोनों के लिए रामबाण साबित होगा, क्योंकि इस एप्लीकेशन में बेसिक से लेकर हार्ड मैटर तक दिए रहते हैं। इस एप्लीकेशन में एक्सपर्ट टाइपिस्ट ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं और उसका रिजल्ट रैंक के साथ देख सकते हैं। इस एप्लीकेशन में बैक स्पेस को इनेबल और डिसेबल कर सकते हैं और रॉन्ग वर्ड को हाईलाइट करके देख सकते हैं। तो चलते हैं एप्लीकेशन की तरफ। एप्लीकेशन का नाम क्या है, एप्लीकेशन डाउनलोड कैसे करेंगे और यूज कैसे करेंगे। प्यारे साथियों, हम लोग डेस्कटॉप पे आ चुके हैं। इसके टाइपिंग एप्लीकेशन का नाम सोनी टाइपिंग ट्यूटर है, जो कि गूगल क्रोम पर मिल जाएगा। आपको गूगल क्रोम पर आना है, आपको लिखना है सोनी टाइपिंग ट्यूटर डाउनलोड, बिल्कुल यही लिखना है आपको। इसके बाद आपको ये जो दूसरा दिख रहा है सोनी टाइपिंग ट्यूटर, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज खुल रहा है। अब यहीं पे दिख रहा है ना सोनी टाइपिंग ट्यूटर डाउनलोड, आपको इस पर क्लिक करना है। आप चाहे इस पर क्लिक कर सकते हैं, चाहे इस पर क्लिक कर सकते हैं। आप दोनों में से किसी पर भी क्लिक करेंगे, आपको डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। थोड़ा सा नेटवर्क स्लो है, इस वजह से डाउनलोडिंग स्पीड आ गया। ठीक, अब आपको डाउनलोड नाउ पे क्लिक करना है। देखिए प्यारे साथियों, डाउनलोडिंग होना स्टार्ट हो गया है, जो कि बहुत कम एमबी का है, 45.1 MB का। नेट स्लो होने के कारण मेरा स्लो डाउनलोड हो रहा है, पर आपने सही डाउनलोड होगा। तो डाउनलोड होने के बाद आपको इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको ये आइकन दिखेगा, ये सोनी टाइपिंग ट्यूटर, इसको क्लिक करेंगे। देख रहे हैं आप, इसमें सब जैसा कि आप स्क्रीन देख सकते हैं। अब इसमें ऑनलाइन टेस्ट के साथ साथ ऑफलाइन लर्न, देखिए आप जो बिगनर के लिए बता रहे थे, लर्न टाइपिंग, टेक टेस्ट, नंबर टाइपिंग, आप इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइपिंग आप कर सकते हैं, बेसिक से लेकर हाई तक कर सकते हैं। और यदि आप बिगनर हैं या आप सीखना चाहते हैं तो लर्न टाइपिंग पे क्लिक करें और देखते हैं। अब देखिए इसमें फिंगर के साथ बता रहा है कि कौन सा वर्ड कैसे आपको क्लिक करना है। देख रहे हैं आप, इधर देखिए छोटी उंगली, फिर उससे बड़ी, सबसे बड़ी, फिर ऐसा करने के लिए सब है। एक बार ट्राई करके देखते हैं। देखिए ए सब आपको बताते जा रहा है कि आपको करना क्या है। बस आपको स्क्रीन पे देखना है और आपको बस फिंगर को प्रेस करना है। बहुत सही। ठीक है प्यारे साथियों, ये तो हम बिगिनर के लिए बता दिए कि अपना ऐसे प्रैक्टिस करते रहें। और अब आते हैं जो एक्सपर्ट है उनके लिए ये इंग्लिश टेस्ट है। अब देखिए जो बता रहे थे कि ऑनलाइन टेस्ट देना चाहते हैं, सबसे पहले तो नेट कनेक्ट रहना चाहिए ऑनलाइन टेस्ट के लिए। आप देख रहे हैं ना लाइव टेस्ट, लाइव टेस्ट पे आप क्लिक करेंगे, इसमें जो आज का डेट का रहेगा वो सब आएगा। देखिए टुडे में आ रहा है इधर भी, ठीक है। जरा मेरा कर्सर जा रहा है उधर, देखिए टेक का टेस्ट, टेक का टेस्ट। अब इधर देखेंगे, अब जो किए रहेंगे उसका रिजल्ट इस यहाँ पे आता है और वो रैंक के साथ बताता है। जितने बच्चे दिए रहेंगे उसमें सब रैंक के साथ आपको रिजल्ट दिखाएगा। तो आइए हम पहले टेस्ट देते हैं। देखिए, आइए देखिए इंग्लिश ये जो टेस्ट है इस पर आप क्लिक करिए। अब देखिए आ गया सब, आपको देख रहे हैं जो बताएं बैक स्पेस, फुल बैक स्पेस, वन वर्ड बैक स्पेस, डीएक्टिवेट बैक स्पेस। आप इसमें जो बताएं हाईलाइट, रॉन्ग वर्ड जो हाईलाइट करना है, आप इसमें सब कर सकते हैं। देख रहे हैं यहाँ पे 10 मिनट का जो ड्यूरेशन है, ये सब एसएम वालों के लिए तो इतना ही रहता है। आप गो टू एग्जाम मोड पे जाइए, ओके करिए, आप यहाँ पे टेस्ट दीजिए। हम तो सब चालू किए हैं, मेरा कोई बैक नहीं है, हमसे बताने के लिए आपको बता रहे हैं, ताकि ये बेस्ट एप्लीकेशन है, इस पे आप ऑफलाइन ऑनलाइन सब कर सकते हैं। देख रहे हैं प्यारे साथियों, ये एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसमें आप
देख रहे हैं कि सिर्फ टेस्ट आप ऑफलाइन टेस्ट मार रहे हैं, जिसके लिए नेट का कनेक्शन जरूरी नहीं है। आप इसमें 350 दे सकते हैं मेथड। और ऑनलाइन टेस्ट का तो कोई बात ही नहीं भाई, इसमें तो डेली आप देते रहिए, रैंक के साथ अपना देखते रहिए, डाउनलोड करिए, देखते रहिए। तो दोस्तों उम्मीद है कि आप सबको समझ में आ गया होगा कि टाइपिंग सिर्फ एक स्किल नहीं बल्कि आज के दौर में एक जरूरत है। अगर आप रोज थोड़ा थोड़ा अभ्यास करेंगे तो जरूर एक दिन आप अच्छे, बेहतर और सटीक टाइपिंग कर पाएंगे। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आगे भी हम लाते रहेंगे ऐसे ही काम की बातें बिल्कुल आपके लिए। सीखते रहिए, बढ़ते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।